हेलो दोस्तों, टीसीपी पहली बार कुछ अच्छा करने को जा रहा है जो कि ड्रॉ की डेट थी आपकी 7 सितंबर की, वो ड्रॉ डेट से पहले ड्रॉ हो रहा है यानी कि 13 अगस्त को 4:30 बजे, आज 4:30 बजे फॉरेस्ट ग्रुप का जो ड्रॉ हो रहा है, लोकेशन आपके पास आएगी होगी मेल के माध्यम से। बाकी का अगर किसी के पास नहीं आया है, इन्फॉर्मेशन नहीं आई है, तो लाइव ड्रॉ देखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। और यदि आप जो वेटिंग लिस्ट एंड विनर लिस्ट आप लेना चाहते हो तो व्हाट्सएप कम्युनिटी में मैं डाल देता हूँ, उसके थ्रू आप ले सकते हैं। बाकी का प्रोजेक्ट ड्रॉ एक लाइव देखना चाहते हो तो उसके लिए भी आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। और इसी प्रकार की वीडियो को देखने के लिए चैनल को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।